घडामोडी पाहयचा तर मग सी चोवीस तास या आपल्या यूट्यूब चॅनलला लाईक करा शेअर करा सबस्क्राइब करा आणि बेल आयकॉनवरती कर क्लिक करायला अजिबात विसरू नका डॉक्टर डोले न्यूरोस्पाइन बोन आयुर्वेद सुपर स्पेशालिटी हॉस्पिटल सर्व प्रकारच्या मेंदूच्या मणक्याच्या सांध्यांच्या आणि हाडांच्या आजारावर विना ऑपरेशन प्रभावी उपचार आजार पॅरेलिसिस मायग्रेन पार्किन्सन्स एवियन अवर्सकुलर नेक्रोसिस तसेच मानदुखी कंबरदुखी गुडघ्यांची झीज मणका सरकणं खांदे अडकणं आमवात स्पोर्ट्स इंजरीज सायटिका तसेच मणक्यांमधील जागा कमी होणं विशेष उपचार पद्धती पंचकर्म नाडी परीक्षा कम्पिंग थेरपी फिजिओथेरपी ट्रॅक्शन अक्यूप्रेशर मर्मचिकित्सा अग्निकर्म विग्नकर्म तसेच अक्यूपंक्चर आधुनिक चिकित्सा नमस्कार मी डॉक्टर अमित डोले एम डी आयुर्वेदा माझे पश्चिम महाराष्ट्र प्रथम असे संगमनेर येथे डॉक्टर ढोले न्यूरो स्पाइन बोन आयुर्वेद सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल आहे माझ्या हॉस्पिटलमध्ये मा पंचकर्म युनिट एक्स रे युनिट फिजिओथेरपी युनिट जनरल वॉर्ड स्पेशल रूम अशा सर्व प्रकारच्या सुविधा आहेत तर एकदा तुमच्या सर्व जुन्या आजारांसाठी हॉस्पिटलला अवश्य भेट द्या तरीही पंचक्रोशीतील नागरिकांनी आपल्या हॉस्पिटलला भेट द्यावी व एकदा उपचार घ्यावेत आपला पत्ता डॉक्टर अमित रामनाथ ढोले मोबाईल नंबर शहाण्णव पासष्ट शहाऐंशी ऐंशी शून्य नऊ आणि ऐंशी शून्य सात छत्तीस शून्य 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 एक डॉक्टर ढोले ढोलोस्पाइन बोन आयुर्वेद सुपर स्पेशालिटी हॉस्पिटल ठिकाण नवीन नाशिक पुणे बायपास राजापूर रोड ढोलवाडी तालुका संगमने जिल्हा अहमदनगर संपर्क ब्याऐंशी एकसष्ट शहाण्णव शहात्तर चोवीस हजरत मोहम्मद पैगंबर यांची पंधराशेवी जयंती या निमित्तानं संगमनेरमधील नूर मस्जिदीमध्ये मौलाना हाफिज अब्दुल कादरी यांनी नागरिकांना विशेष मार्गदर्शन केलं सी चोवीस तासशी बोलताना मौलाना कादरी म्हणालेत की हजरत मोहम्मद पैगंबर यांच्या जयंतीचा खरा संदेश म्हणजे प्रेम ऐक्य आणि माफ करण्याची ताकद ज्यांचे नातेवाईक किंवा आपतेष्टांशी भांडण झालं असेल त्यांनी माफी मागावी हाच खरी जयंती साजरी करण्याचा मार्ग आहे संगमनेर शहरामध्ये विविध ठिकाणी खास कार्यक्रमांचं आयोजन या निमित्तानं करण्यात आलंय अनेक मस्जिदींमध्ये जलशाचे कार्यक्रम काही ठिकाणी भंडाऱ्याचे कार्यक्रम तर कोणी खीर बनवून त्याचे वाटप करत आहे आणि जयंतीचा आनंद साजरा करत आहे मौलाना कादरी म्हणालेत की पैगंबरांच्या शिकवणुकीचा खरा अर्थ समाजामध्ये प्रेम आणि सौहार्द वाढवून आहे आणि त्यासाठी माफी मागण्याची परंपरा समाजाला योग्य दिशेनं घेऊन जाईल नमस्कार सी चोवीस तास मध्ये आपला हार्दिक स्वागत आहे आज संपूर्ण संगमने शहरामध्ये हजरत मोहम्मद पैगंबर यांची जयंती साजरी केली जाते ही साजरी का केली जाते याच कारण काय आणि काय कार्यक्रम असतात हे आपल्या सर्व प्रेक्षकांना आज माहिती आम्ही सी चोवीस तासच्या माध्यमातून देणार आहे आज आपल्या सोबत नूर मस्जिद एकता नगर या ठिकाणी असलेले अ मौलाना हाफिज अब्दुल काद्री हे आपल्या सोबत आज आहे तर आज आपण त्यांच्याशी मुलाखत घेणार आहे अस्सलाम वालेकुम असलम ये जो हज़रत मोहम्मद पैगंबर इनकी जयंती जो है आज मनाई जाती है तो क्या रीज़न है क्या क्यों मनाई जाती है क्या ये हमारे प्रेक्षकों को थोड़ी मालूम देनी ये जो पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जयंती यानी अगर उर्दू में अगर इसको कहा जाए तो योम विलादत यानी बर्थ डे ऑफ प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये जो मनाया जाता है ये इंटरनेशनल लेवल पर यानी आलमी सतह पर कम से कम कोई मुल्क ऐसा पूरी दुनिया का नहीं है जहाँ पर उद्धव वसलम की जयंती नहीं मनाई जाती हो और ये इसलिए मनाई जाती है कि इस दिन क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यानी हुजूर की पैगंबर की विलादत से पहले उनके बर्थडे से पहले अगर आप देखेंगे तो पूरी दुनिया में एक दौर दौरा था जहालत का दौर दौरा था औरतों को ज़िंदा जला देना उनको दफना देना मज़दूरों को पाओ की जूती समझना उनके हक ना अदा करना काले गोरे की बुनियाद पर फ़र्क करना अमीर गरीब की बुनियाद पर फर्क करना ये तमाम मामला थे बहुत सारी बातें तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन तमाम चीज़ों को ख़त्म किया बराबरी का मामला किया औरतों के हकूक़ दिलवाए यतीमों बेवाओं के हकूक़ दिलवाए बहुत सारी चीज़ें हैं अगर आप बैठ के बात करेंगे तो तो बस इसी चीज़ के हवाले से हम लोग हजूर का योम विलादत मनाते हैं कि जो चीज़ अंधेरों में हम थे बस अंधेरों के बजाय हम उजाले में आ गए हजूर सल्लम की तालीमत पैगमर मोहम्मद सलीम सल्ल व की तालीमत हमें हमें और आपको इंसानियत का दर्ज देती है ह्यूमनिटी का दर्ज देती है और ये एहसान हम पर है कि हम जानवर सिफत थे है, है ना इंसानों की कोई सिफत हमारे अंदर नहीं थी तो हज़ू की तालीमत ने हमें और आपको इंसान बनाया तो बस उसी खुशी में उसी एहसान का शुक्र अदा करते हुए कि अल्लाह ने हम पर यह एहसान किया इतना बड़ा कि हजूर को हमारे दरमियान में भेजा तो इसलिए पूरी आलमी सतह पर पूरे वर्ल्ड लेवल पर यह जुलूस मनाया जाता है हज़ू का योम विलाद मनाया जाता है और साथ ही साथ लोग अपने अपने अतबार से, से जुलूस मनाते हैं कोई जुलूस मिलाद निकालता है कोई महफिलों मस्जिदों में महफ़िलें होती है कोई गरीबों को खाना खिलाकर हुजूर के विलादत की खुशी मनाता है कोई अपने घरों को सजा करके हुजूर की मिलाप की खुशी मनाता है कोई गरीब बेवा यतीम बेसहारों का सहारा बनकर के खुशी मनाता है तो अब अलग अलग तरीके हो सकते हैं आपकी चॉइस पर डिपेंड करता है कि आप कौन सी चीज़ को लेंगे और उसके हिसाब से हुजूर की विलादत की खुशी मनाएंगे कोई क़ैद नहीं है कि आप घर को ही सजाइए या कोई कैद नहीं है कि आप जुलूस ही मनाइए या कोई ऐसी कैद नहीं है कि आप जलसा ही कीजिए आप किसी की मदद करके भी हुजूर के मिलाप की खुशी मना सकते हैं आप जो है तो सजरकारी ट्री प्लांटेशन जिसको हम कहते हैं तो आज आप देखें कि जैसे मैं खानक का कादरिया का एक रिप्रेजेंटेटिव होने की हैसियत से मैं आपको ये बात बता सकता हूँ कि अलहदुल्ला हमारे जो साहिब सज्जा है मौलाना तिसफ मियाँ कादरी उन्होंने ईद मिलादबी के हवाले से ये कहा कि भाई पूरे मुल्क में जो है तो पंद्रह हज़ार से ज्यादा हज़ू वसलम का पंद्रह सौ साल जश्न आम मना रहे तो आपने पंद्रह हज़ार से ज्यादा पूरे इंडिया में जो तो है पेड़ पौधा या यानी ट्री प्लांटेशन की बात कही है और जितने भी अनुयायी है वो सब जो है तो तो पूरे इंडिया में जगह जगह अपने हिसाब से जो है तो ट्री प्लांटेशन का, का काम करे इस तरीके की बहुत सारी चीजें तो ये एक वजह है वलादत की विलादत की खुशी मनाने की आपने तो बहुत अच्छी जानकारी दी है कि हजरत मोहम्मद पैगंबर आ, इनकी जो है जन्मदिन की तारीख आज पंद्रह साल हो चुके हैं पंद्रह से वर्ष आ, हजरत मोहम्मद पैगंबर यांना झालेला आहे आणि आज संगमने शहरात मोठ्या प्रमाणात प्रत्येक ठिकाणी प्रत्येक मशिदीमध्ये प्रत्येक मुस्लिम समाज तो गोरगरीब असू किंवा श्रीमंत असू तो त्यांच्या पद्धतीने आपले सण हा साजरा करत आहे आणि गोरगरिबांना मदत करणं हाच इस्लाम धर्म आहे या माध्यमातून हेच आपल्याला कळत आहे मला ना हे तर खरंच आहे अशी बात आहे की आप आ, सब गोर गरीबों की मदद करते ये करते लेकिन आज और क्या क्या प्रोग्राम आज संगमने शहर में है संगमने शहर में अगर आप देखें कि हुजूर की विलादत की खुशी के अतबार से लोगों ने अलग अलग प्रोग्राम किए हैं कोई मस्जिदों में हज़ूर की तालीमत को बयान कर रहा है अलग अलग जगहों पर लंगर का एहतमाम किया गया है जिसको मराठी में हम क्या बोलेंगे भंडारे का जो थे और उसमें कोई ऐसी कैद नहीं होती है कि मेरे घर वाला ही खाएगा कोई भी उसमें आ सकता है अपना पेट भर के खाना खा सकता है लोगों की मदद की जा सकती है फ्री मेडिकल कैंप का जो है तो इनका किया गया है फिर हटरी प्लानेशन का भी जो है तो लोगों ने आज इनका किया है अलग अलग जगहों पर अभी दो दिन पहले कादरी मस्जिद में जो है तो ब्लड डोनेशन कैंप का भी जो है तो इक़ाद किया गया तो इस तरह की अलग अलग है चीज़ें जो संगम ने शहर में अलहमदिल्ला मनाई जा रही है आज आ, हजरत मोहम्मद पैगम्बर इनकी जयंती है इनका आज मिलाद है पंद्रह सौ सालाना तो इस मौके पर संगम ने के नागरिकों को क्या कहना चाहोगे क्या संदेश देना चाहोगे या इस नहीं, इस नहीं। मेरी तो कोई हैसियत नहीं है कि मैं संगम नेर के नागरिकों को पैगाम दूँ क्योंकि इस शहर में अलहमदिल्ला बड़े बड़े सूफिया और हमारे कायदीन इस शहर में मौजूद है लेकिन चूंकि एक इस्लाम का अनुयायी और इस्लाम का एक मुबलिक छोटा सा मुबलिक होने के हिसाब से तो मैं तमाम लोगों को यही पैगाम देना चाहूँगा कि आज का दिन हमारे लिए बहुत खुशी का दिन है और बहुत बड़ा दिन है इस दिन हम अपना दिल बड़ा करके अपने रिश्तेदारों को जिनसे हमारा झगड़ा चल रहा उनको माफ़ करें अपने दोस्त अहबाब जिनसे हमारी नाराज़गी चल रही है उसको सॉर्ट आउट कर ले और जो लोग हमारे साथ झगड़ा फसाद कर रहे हो सके तो अगर माफ़ करने की कंडीशन में तो यकीन माफ़ कीजिए जो आपके अड़ोस पड़ोस में जो लोग ज़रूरतमंद है उनकी मदद कीजिए कोई कर्जदार है तो अगर हो सके तो आप उसका कर्जा अगर आपने दिया हुआ तो अगर आप माफ करने की कंडीशन हो तो उसका कर्जा माफ कर दे और अगर माफ नहीं कर सकते तो कम से कम उसकी डेट बढ़ा उसको टाइम बढ़ा करके दे दे मुद्दत उसकी दे, या अगर आप किसी का कर्जा अदा कर सकते हो तो वो कर दे और भी सारी जो, जो बहुत सारी बातें जो न्यूज पर इतनी बातें नहीं बयान की जा सकती बहुत अच्छी बात कही है या निमित्ता ने सर्व संगमनेर निरकार आज मौलाना वतीने एक संदेश ही आज हजरत मोहम्मद पैगम्बर जयंती निमित्त गोर गरीब जनतेला तर मदत करायचीच आहे पण जे काय आपल्या नातेवाईकांमध्ये जे भांडणं होतात या भांडणं कसे मिटवता येतील किंवा मग त्या माध्यमातून कशी माफी मागून त्यांचा एक मन जिंकायचा प्रयत्न या निमित्ताने करावा असाच एक वेगळा संदेश इस्लाम धर्म देत असतो आणि त्याच निमित्ताने आ, मौलाना यांनीही आज एक वेगळा संदेश सर्व नागरिकांना दिला आहे निश्चितच या पैगमाचा आणि ह्या निवेदनाचा आपण सर्वांनी विचार करून निश्चितच जे कोणी नातेवाईकांमध्ये भांडणं असतील ते मिटवावे हीच सी चोवीस तास वतीनेही आपल्याला सर्वांना आव्हान करण्यात येत आहे शावीस शेख सी चोवीस तास संगमनेर शावीस शेख सी चोवीस तास संगमनेर ताज्या घडामोडी पाहण्यासाठी सी चोवीस तास या युट्यूब चॅनेल लाईक करा शेअर करा सबस्क्राईब करा आणि बेल ऐकन वरती क्लिक करायला विसरू नका